I'm so excited today because I'm taking Justin on a date for the first time, I think. मैंने invitation बना लिया है. Whatever I wanted to tell him, मैंने यहाँ लिख दिया है. It's like dear Justin De Cruz, you've been invited to a blind date. शबास को भी ये बताना नहीं है. कैसा लगा? डर गया ना? मैं वीडियो नहीं बनाऊँ फिर. कैमरे के पीछे करूँ? मैं वीडियो नहीं बनाऊँ. Excited to see what they're wearing and all of that. And अभी मैं भी निकल जाऊँगा नहीं तो मैं late पहुँचूँगा. How do you feel कि हमें almost एक साल हो गया है? ये हम दोनों ने कभी बोला नहीं है बट आज हम लोग ये बोलते हैं कि हम दोनों बॉयफ्रेंड और गर्लफ्रेंड. अब ये बहुत खतरनाक ट्रेजेडी होने वाली थी. अल्टीमेट मेरे बाल बाल देखो चेंज हो गए. I know you guys hate me because मैं बहुत time बाद vlog डाल रही हूँ but I am so excited today because I'm taking Justin on a date for the first time I think. मतलब we go out to eat and everything but then like proper date. The last time we went was on Valentine's so it's been some time. I am super excited as this is something that I've been planning for a while. So I'm gonna take you along as I get ready for this date because already 9:20 ho gaye and I'm quite late because the reservation is at 10 PM. So we are quickly gonna go do our skincare and makeup and then we get to the date. And aajkal na because of all this moving into this new house and everything, I feel that my skin has been exposed to so much dust, so much pollution that aisa lag raha hai jaise I've lost all the glow. But thankfully, I have found a solution to save my skin. Is halat mein bhi. This right here is the Plum Niacinamide Gel Cream, and it has become a must-have in my skincare routine. Like, not only it helps in fading away these blemishes, bringing back my glow, but also keeps my skin feeling hydrated all day long without giving that greasy feeling. And you know what the best part is? This product is super light and oil free, which is like perfect for someone like me who's always on the go. You can also layer this up with the sunscreen since it's very light and gets absorbed so easily. Relate, go check out the Niacinamide range from Plum now. You can use my coupon code to get some amazing discounts on the website. Okay, अब जब मैं अपना मेकअप स्टार्ट कर रही हूँ, मैं तैयार हो रही हूँ, तब तक आप देखिए थोड़ा सा रिवाइंड. वो आपके बॉयफ्रेंड को अगली बोल रहा है उसका ब्लॉग बना ले. Okay, let's piss him off even more. I'm really excited for this and I'm making like a formal invitation for him. A few moments later. मैंने invitation बना लिया है. This is how it looks. Whatever I wanted to tell him, मैंने यहाँ लिख दिया है that I want you to dress in a way to surprise me. I want you to record the whole experience. I also want him to not discuss this with me when he meets me. Because then they make it funny. He has to arrive at time and usko akele hi aana padega because I don't want us to see our outfits because I'm gonna be wearing something special. Yay! Now I'm gonna send it to him. Guys, मैंने जस्टिन को इनविटेशन भेज दिया है एंड मैंने लिखा है उसमें प्लीज डू नॉट ओपन द PDF इनविटेशन PDF विदाउट रिकॉर्डिंग योर रिएक्शन. सो आई रियली होप ही डज दैट. Hi guys, what's up? And about the video. वीडियो ये है कि आई हैव रिसीव्ड दिस मैसेज. एक तो मैं कुछ भी दिखा देता हूँ और फिर ना प्रॉब्लम होती है. तो ये एक मैसेज देखा है मैंने. अब इस मैसेज में लिखा हुआ है, हाई जस्टिन, यू आर अबाउट टू रिसीव अ PDF. यू हैव टू रिकॉर्ड योर रिएक्शन वाइल ओपनिंग इट. तो इसके लिए मैं अपना वीडियो ऑन कर दिया एंड आई फील दिस इज समथिंग इंटरेस्टिंग. प्लीज डू नॉट ओपन द PDF विदाउट रीडिंग विदाउट समथिंग एंड ये ओके. इसका एक ही बेसिक मतलब है कि PDF खोलते टाइम मुझे रिकॉर्डिंग ऑन रखनी है. ओके, सो आई हैव ओपन द PDF, खोल दिया मैंने. ओह वाओ, ये क्या है? सेव द डेट, जस्टिन एंड साक्षी.
would you be my date tonight? Oh, okay. मुझे ऐसा क्यों लग रहा है मिस्टर वास ने कुछ तो एक सीक्रेट डेट प्लान किया है इन जूहू आज के दिन. It's like, dear Justin DeCruz, you've been invited to a blind date at Soho House, Juhu, at 10 PM sharp today. I want you to dress in either a sexy, classy or whatever way you like, but make sure you surprise your partner. I want you to vlog the whole experience right from the moment you read this invitation. Please don't discuss this with me. Achha, matlab mujhe Mr. Boss ko bhi ye batana nahi hai. Cool. If you have any questions, you can ask on the chat, okay? Please be on time and you'll have to arrive at the restaurant alone. बहुत गंदा पढ़ रहा हूँ. Please be on time and you'll have to arrive at the restaurant alone. So you'll see me directly at the location since you're not supposed to reveal our address. Okay. तो मैं directly मशरबास से मिलने वाला हूँ 10 बजे जूहू में. And this is cute. Thank you. देखते क्या होता है. कोई आपके बॉयफ्रेंड को अगली बोल रहा है उसको जानते हो तो मुझे बताओ तो डेट के बाद बताओ. गाइस, मैंने ना जस्टिन को अपने दूसरे नंबर से वो मैसेजेस भेजे थे इनविटेशन वाले, सो दैट वो मुझसे मेरी पर्सनल चैट पे बात ना करें. मतलब मैं अपने बिजनेस नंबर से भेजा था और उसने मेरा बिजनेस नंबर सेव नहीं किया है. ठीक है, नाउ ही इज पिस्ड ऑफ बिकॉज मैंने उससे बोला, उसको मैसेज किया डोंट लुक अगली. बड़ा हरामी हो बेटा. ओके, लेट्स पिस हिम ऑफ इवन मोर. जस्टिन इज गोइंग टू किक माय आस. गाइस, इसको देखो, ये हमारी डेट के पहले कैसे मुंह बना के. क्योंकि आप ऐसे लोग से बात करते हो जो लोग आपके बॉयफ्रेंड की रिस्पेक्ट नहीं करते, व्हिच इज सैड. ए बाबा रे बाबा रे बाबा. और उसके बाद आप हंसते हो. क्या? मैं व्लॉग में भी इंटरेस्टेड नहीं हूं. क्यों? क्योंकि अच्छा चीज नहीं है ऐसा. आपके लिए फनी क्यों है? क्योंकि आप उस साइड पे हो ना इस सेम कन्वर्सेशन के. उसने ऐसे क्या बोल दिया जो आपको इतना बुरा लग गया? अब आपको भी पता है. क्या? रीच ऑन टाइम. रीच ऑन टाइम. अच्छा, आप उससे बात करके आ गए. सैड यार. इतना क्यों सीरियस हो रहे हो? क्योंकि मैं सबके साथ इतना प्यार से नहीं रहता ना जितना आपके साथ रहता. बात तो सही है. मैं उतना इंसान को रिस्पेक्ट देता हूँ जितना वो डिजर्व करता है. और कुछ नहीं दीजिए. बंद कर दो फिर मैं व्लॉग ना बनूं. ये चीज का तो शायद मत ही बनूं. क्या ही बोलूं. ये भगवान क्या जुल्म है. नहीं, आपको शुरू में नहीं लगा था ना मेरा नंबर? पहला तो ऑफ कोर्स जब वो आया था पीडीएफ तब नहीं लगा था. फिर अभी लग गया. ये कॉन्वर्सेशन के जस्ट थोड़ा पहले जब मैंने ओवर एक्टिंग करना चालू किया ना तभी. आपको नहीं पता चला मैं एक्टिंग नहीं कर रही थी. मुझे लगा आपको पता है. क्या? मैंने बोला नाउ गो टेक शावर तो आपको पता नहीं चला मैं हूं. क्या? जब मैंने बोला गो टेक शावर. अब ये शावर का आपने बात बोला ना तब तक मुझे पता ही नहीं हुआ आपका नंबर. फिर उसके बाद जैसे कॉन्वर्सेशन में मैंने ये लिखा ना उसको आपको जैसे वहां पे मैं समझ गया कि इतना जल्दी वो इंसान रिप्लाई कर ही क्यों रहा है. वहां से मैंने फिगर आउट कर लिया कि आप बकेदी करो तो मैंने ओवर एक्टिंग करना चालू किया. ओवर एक्टिंग करता साला. ओवर एक्टिंग की औलाद. ऐसा लगा डर गया ना. वीडियो नहीं बनाऊं फिर कैमरे के पीछे करूं. मैं वीडियो नहीं बनाऊं. हां नहीं बनाऊं व्लॉग रख दूं. हॉल में विद ऑल माई स्टफ बिकॉज ऑफ कोर्स जस्टिन कांट सी शुडंट सी व्हाट आई एम वेयरिंग. So I'm gonna quickly get ready and then just leave because we're pretty late. I'm so excited to see कि Justin क्या पहनने वाला है, क्या वो मुझे सरप्राइज कर पाएगा या नहीं. Let's see. Guys, मैं हो गई हूँ तैयार. You can see my look, but he can't. Justin, hello. Say hi to the vlog. मैं जा रही हूँ.
बाय सी यू लव यू सो लाइक द होल आइडिया ऑफ गोइंग अलग अलग वॉज जस्ट दैट you know when you go on a date and then somebody else comes and like you're waiting for them that whole part I wanted to like feel how it feels to be excited for somebody waiting for them at the restaurant and like excited to see what they're wearing and all of that so yeah I'm about to reach in like a good 8 to 9 minutes alright gang main bhi ready ho chuka hu maine decide kiya ki main बहुत दिन हो गया ऐसे एकदम फॉर्मल नहीं पहना मैंने तो कुछ फॉर्मल पहन लूं दिस इज व्हाट आई एम वेयरिंग एंड अभी मैं भी निकल जाऊंगा नहीं तो मैं लेट पहुंचूंगा ओह ये अच्छा तो दिख रहा है एंड प्लस गाइस मैंने लेंसेज पहने आज फर्स्ट टाइम मैंने लेंस पहने एंड ठीक है कंफर्टेबल है लेट्स गो तो कितना टाइम बता रहा है चलेगा सही है मेरे को 16 मिनट्स दिखा रहा है मैं अभी घर से निकल रहा हूँ एंड आपका ये कॉल रिकॉर्ड हो रहा है कुछ बोलना चाहोगे आप क्या अभी मैं लोगों को वही दिखा रहा हूँ मैंने पहना क्या चलो लेट्स गो आप लोगों को भी पता था और आपको भी स्टोरी डिटेल हुआ ये मैंने किया क्या देखो मैं नॉर्मली ये वाला जो फोन है ये यूज करता हूँ राइट अच्छा ये मैंने ऐसे गूगल मैप के लिए थोड़ा देर के लिए रखा एंड आईफोन जेब में डाला और मेरे ध्यान से हट गया और मैं निकलते टाइम बस मैंने जैकेट सीधा किया बाइक चालू किया ये मेरे पैर से नीचे गिर गया और वहाँ पे सीकर भी करता ये मुझे नहीं पता मैं आगे तक गया लेन से क्रॉस हुआ मैप देखने के लिए फ़ोन निकालता हूँ फ़ोन ही नहीं आप समझ लो मैं इस स्टेज पर कि आपके पास पहुँचना है और मेरा इंपॉर्टेंट फ़ोन घूम गया है और यू डोंट इवन रिमेंबर माय नंबर आपका नंबर मेरा नंबर ही ऐसा था कि शिट मेरा फोन घूम गया लकीली अब वो एरिया के जैसे जो एरिया में हम लोग वहाँ के सारे लोग अपने को जानते हैं तो वो चीज़ ने हेल्प किया सब कॉल वॉल करने लग गए ये लोग और एक बंदा जिसने कॉल उठाया उधर आ जस्टिन भाई Really? How did you know it was your phone? मैं सबको बोला अरे देखो ना मेरा फोन गिर गया कहाँ पे गिरा था घर के चस थोड़ा बाहर जहाँ पे वो चीकड़ है ना मट्टी मट्टी है एंड लकीली आया माय फोन मैंने व्लॉग में थोड़ा सा ले भी लिया आदमी को गाइस तो अभी एक बहुत खतरनाक ट्रेजेडी होने वाली थी अल्टीमेट मेरे बाल बाल देखो चेंज हो गए मेरा फोन जो है अचानक से गिर चुका था कीचड़ में एंड मैं डर गया बट लकीली सैयद भाई ये बंदे ने मेरा फोन मुझे रिटर्न दिया है एंड थैंक यू दिल से थैंक यू आपका इंस्टाग्राम बताओ मेरा इंस्टाग्राम है हुसैन सैयद 18 हुसैन सैयद 18 देखो इनका इंस्टाग्राम अच्छा आदमी है फोन रिटर्न कर दिया मेरा थैंक यू भाई थैंक यू आप मान सकते हो मेरा फोन कीचड़ में गिर गया था जा नहीं पाओगे ओ हट रहा हूँ एक सेकंड मैं रोड के बीच में आई हैव ऑलरेडी ऑर्डर्ड समथिंग बिकॉज वो लास्ट ऑर्डर ले रहे थे तो क्यूट बस लॉट में बट लाइट आप पे बहुत कम है बाबा एटलीस्ट यू हैव सम लाइट आप पे लाइट कम है बट मेरे पे लाइट आ रही है बिकॉज ऑफ यू आई वाज रियली क्रेविंग अ स्पेगेटी एंड दिस इज व्हाट आई ऑर्डर्ड फॉर जस्ट मी दिख तो अच्छा है गुड डस इट टेस्ट गुड लेट्स सी आपका देखो मेरा तो अच्छा है इट्स गुड ओके सो गाइस आई नो लाइट बहुत कम है बट क्या ये देखो हम जंगल में हमें ऑलमोस्ट एक साल हो गया है मुझे तो ऐसा लग रहा है कि सिर्फ एक दिन राजा जी एंड ऐसा भी लग रहा है कि 100 साल हो गए सो गाइस वी आर नियर द बीच बिकॉज आई ऑलवेज लव द बीच
And this man right in front of me is looking so handsome. Now I'm gonna eat my spaghetti that I've been craving. And it's a good date. You like it? Like it? Effort. It's a cute date. Good idea. Consider aisa. ये देखो गाइस होता ये है जब आप अच्छे जगह पे आते हो तो ये करता है इंसान थोड़ा सा इसमें से निकाल के प्लेट में डाल के आराम से प्यार से खाता है थोड़ा थोड़ा दिखाने के लिए कि वो एकदम ही ज़्यादा क्या है नहीं मैं इसलिए खा रही हूँ क्योंकि मैं पूरा नहीं खा पाऊँ तो मैं बाकी का पैक कराऊँगा तो मुझे लगा कि आप वो कर रहे हो सोफिस्टिकेटेड बिहेव कर रहे हो मैंने इस लड़की को घर पे खाते हुए देखा पानी पूरी खाते हुए मैंने इसको देखा मैंने आज पानी पूरी खाई अच्छे जगह पे ऐसा ही होता है चीजें महंगी होती है और टेस्टी कम होती है ये भी जो है इतना कुछ ज्यादा टेस्टी नहीं है सच बोलूं तो बस आपका प्यार है इसमें तो अच्छा लग रहा है वैसे तो आपके साथ पूरी लाइफ ही डेट रही है मैं श्रद्धा से जस्ट डेट्स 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 तारीख पे तारीख तारीख पे तारीख लुक एट दिस गाइस यहां पे क्या हो रहा है बिकॉज यू नेवर लेट मी ये लड़की बिल पे कर रही है आज ऐसा कर रही है मेरे साथ आज मैं कुछ बोल भी नहीं सकता क्योंकि ऑर्गेनाइज भी इन्होंने किया उनके भी मन में कि वो मेरे हाथ में दे रहा है एंड मेरे भी मन में ऑलराइट गाइस फाइनली हम लोग ने फिगर आउट कर लिया कि थोड़ी लाइट कहाँ पर आ रही है एंड इस थोड़ी लाइट में इस लड़की को देखो कितनी ब्यूटीफुल लग रही है फुल आउटफिट चेक फोन लगे थे फुल आउटफिट चेक बैंग बैंग We are almost together for like 1 year. Popular. So that's kind of easy. Not easy. Nothing's easy with you. It's just beautiful. Mm-hmm. So I think we're gonna head back home. Yes. Mm-hmm. Wow. Who did Someone this? Someone is smart. Yeah. Turned on the lights finally. So you show and my now. How you liked your date? It was good because of you. Okay. You can take your flowers and you can head back home. Because I'm with you. What's up, Ken? This is the best part of this date. पप्पी को हेलमेट को हेलमेट को कैसे पप्पी दू ये तो यार वो मेरा ही हेलमेट है वेरी नाइस क्यूट गाइस मैं आप लोग से एक बात बोलना चाहता हूँ आज एक तरह का कन्फेशन है ये हम दोनों ने कभी बोला नहीं है बट आज हम लोग ये बोलते हैं कि हम दोनों बॉयफ्रेंड और गर्लफ्रेंड साक्षी श्रीवास AKA मिस श्रीवास इज माय गर्लफ्रेंड बेचारी के बाल खराब हो गए विद गुड स्टफ डेढ़ घंटा मुझे बाइक पे घुमाया इसमें आपको बाइक पे घूमना नहीं पसंद हमें आंटी जैसा बैठा था इसको सुसु आ रही थी बट इसने मेरे को छः बार ऑलमोस्ट छः बार रास्ता गलत बताया और उनमें से तीन बार रास्ता बताया ही नहीं आगे राइट और लेफ्ट दोनों आ चुका है बट इसने मुझे कुछ नहीं बोला बस शांत बैठी रही हाँ ये साड़ी संभाल रही थी और लोकेशन नहीं बता रही थी जो मैं 20 मिनट में पहुँच सकता था इसने मुझे 40 मिनट में पहुँचाया बट आप क्यों दिख रहे चलो चलो यस सक्सेसफुल डेट्स अगर आपको आज के दिन क्विकली इंस्टेंटली मेरे लिए एक गाना गाना है वो गाना क्या है वो जो गाना है ना चांद तारे
है जरा चांद तारों से करो किया भी ठहरे जरा पहले इश्क लड़ा लो उसके बाद लाऊंगा सोलह सत्रह सितारे में तोड़ लाऊंगा। देखो गाइस मेरी हालत कैसी हो गई है, डेढ़ घंटा बाइक पे घूम के। आपको घूमना नहीं पसंद है मेरे साथ? घूमना तो मेरे को पसंद है बट साड़ी के साथ डिफिकल्ट हो जाता है बाइक पे। सो गाइस कम बैक, माय हेयर इज अ मेस बिकॉज़ ऑफ द बाइक बट इट वाज नाइस डेट। आई नो हम लोग पूरे टाइम ही साथ रहते हैं बट देन समटाइम्स यू जस्ट नीड टू ड्रेस अप। तेरे वास्ते फलक पे से चांद लाऊंगा गाना। जैसे बीटबॉक्सिंग कर लेता है इस करके दिखाओ बाबा। कैसा वाला करूं? See, I'm good. Do it, do it, do it. मेरे को बस वो होती है ये सांस नहीं मेरे लास्ट वाला। ये भी अच्छा है। आपको होगा कि दिखाओ निकालो कभी जो बादल बरसे। आप क्या कर रहे हो? मैं ये निकाल लूँ आपका। ओह थैंक यू। दिखाओ कहाँ? चांद तारों से कहो। आप दिख नहीं रहे। This is so difficult। कैसे निकालो ये? ये जो है इसको ऐसे करना है। नहीं आपके टाइम पे गर्दन बरोबर कर ले तो खुद के कंफर्ट के हिसाब से, मेरे टाइम पे एकदम जड़ रिस्ट्रिक्टेड खड़े रहते हो। इतना डिफिकल्ट है? नहीं बस आपका मुंह टेढ़ा आ आ दुख रहा। कुछ गड़े हो गए थोड़े से, ये देखो कितना आसानी से। मैं खुद के टाइम ऐसे कर लो, पूरा कान टेढ़ा कर लो, मेरे टाइम पे टाइट बैठा। अच्छा लगा, थैंक यू। ओके तभी क्या करना है व्लॉग में, बाय बोल के एंड करना है आपको? कि एक और बार लेकर जा रहा हूँ मुझे पहले मेरा मेकअप निकाल लो। मेकअप किया है आपने? क्या बात कर रहे हो, मुझे तो लगा आप नेचुरली ऐसे दिखते हो। Actually, thanks to my new cream that I'm using from Plum, which is the rice water and niacinamide gel. Nice. क्या है इसमें बताओ? डर रही क्यों? डर रही नहीं हूँ, नाम नहीं हो रहा पूरा एक बार में। Rice water and niacinamide clear moisture gel cream. इतना scientific लिखा है तो अच्छा ही होगा मुझे ऐसा लगता है। नो एक्चुअली इससे ना मेरे को ऐसे ऑयली फील नहीं हो रहा, वरना मेकअप के बाद की ऑयली ऑयली भी हो जाता है, प्लस मेरे दाग धब्बे भी कम हो रहे हैं। आपको तो दाग धब्बे ही नहीं है बुबू, आप क्या बात कर रहे हो, आपको दाग और धब्बे आप पे। जी गाइस मेरी बॉडी वापस आ रही है बीच में। ओह या लुक्स नाइस। मजाक नहीं कर रहा, बीच में मेरी बॉडी बहुत खराब हो गई थी इसके साथ रह रह के। मेरा तो अभी बीच ही चल रहा है। आई एम गेटिंग बैक। ओके गाइस दिस इज द एंड ऑफ दिस व्लॉग, बट दिस इज नॉट द एंड। कीप वर्किंग हार्ड, लिव योर लाइफ, सक्सेस। व्हाई डू यू से कीप? अब कीप क्यों बोलते हो? कीप और कीप क्या बड़ा प्रॉब्लम आ जाता है, बहुत अजीब साउंड करते हैं। कीप कीप वर्किंग हार्ड, कीप वर्किंग हार्ड गाइस एंड यस। Thank you so much for watching.
लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब भी कर देना। आप लोग बहुत सारे लोग हैं, मेरे व्लॉग्स पे तो कभी कभी मिलियन व्यूज भी जाते हैं, बट आप लोग सब लोग ना ही वीडियो लाइक करते हो ना ही सब्सक्राइब करते हो, कितनी गलत बात है बताओ। मैं कितनी मेहनत से व्लॉग बनाती हूँ आपको, फिर भी आप लोग सब्सक्राइब। झूठ बोल रहा, इसके तो सब्सक्राइबर भी ज्यादा है, मेरे काम है मेरा करो। हाँ कर दी ना, कर दे वाली बात। गुड नाइट।